असलकम दोस्तों पाकिस्तान महाजर कौम और मुल्की बी सियासी और माशी सूरत हाल और महाजर कौम में एक आ, मैं क्या कहूंगा हिमाकतें पागलपन ठीक है गौर से सुनिएगा मेरी बात आज की सबसे अहम खबर क्या है देखिए पढ़ के सुना रहा हूं मैं आपको ट्विटर से ये द न्यूज डॉट कॉम डॉट पीके की खबर है और इसके मुताबिक पाकिस्तान को दस बिलियन डॉलर के कर्जे इमदाद लफ्ज यूज किया लेकिन असल में वो कर्जे हैं जो जब हमारा भिकारी वजीर आजम आ, क्या कहते हैं इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन क्लाइमेट रेजिलियंस जो है उसके मूड में गया है मीटिंग में गया है तो प्लेज uh, हुई है ठीक है जब प्लेज की तफसील कुछ इस तरीके से है कि इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक ने चार अशारिया दो बिलियन डॉलर के जो कर्जे हैं वो मंजूर किए ठीक है अच्छा ये सारी बातें हो रही है क्लाइमेट चेंज के हवाले से कि जो बलावल भुट्टो जो है वो प्लेच कर रहा था ठीक है इसकी भी थोड़ी कहानी करेंगे कि बलावल भुट्टो का क्या किरदार है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने डेढ़ ठीक है उसके बाद यूरोपियन यूनियन ने 500 मिलियन यूरो फ्रांस ने 345 मिलियन डॉलर चाइना ने 100 मिलियन डॉलर एड ने 100 मिलियन डॉलर ऐसे ही जर्मनी ने 80 मिलियन जापान ने 77 मिलियन कुल मिला मिलू के इसका जो तखमीना बनता है वो बनता है तकरीबन कोई आठ बिलियन और उसके अलावा जो है सऊदी अरेबिया ने अगले सेशन में वो ऐलान कर देगा कि एक बिलियन डॉलर जो है वो सऊदी अरेबिया भी देगा और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक जो है वो एक बिलियन डॉलर देगा तो ये लाइफलाइन है जो पाकिस्तान को कर्जों की सूरत में दी गई है बड़ी अहम बात है हम बात करेंगे महाजिर की मेरा इंटरेस्ट सिर्फ महाजर में मगर यह समझे कि गंगा कहां से बह रही है कर्जों की गंगा है जिस पे ये मुल्क चलता है अरे बात समझ में प्रोड्यूस तो कुछ नहीं करता खाते हैं सारे के सारे जर्नल खाते हैं सियासतदान खाते हैं आवाम टैक्स देने से घबराती है सिर्फ मुतालबात करती है नारे लगाती है लीडरों की पुजारी है कि हम नहीं हमारे बाद लंदन का भगोड़ा आबाद आबाद ये नारे लगाते हैं ना तो बात यह है कि किरदार क्या है समझिए बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं जब से सैलाब आए हैं वो ये कह रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज दुनिया में जो हो रही है उसका असर पाकिस्तान पर पड़ा और हमें हमें मदद दी जाए तो मदद कैसे दी गई है कर्जों की सूरत में दी गई है ठीक है अच्छा ये इमदाद कैसे मुमकिन है आप इसका अंदाजा लगाइए कि सारे यूरोपियन वो हैं बैंक या कंट्रीज ठीक है चाइना जो कि पाकिस्तान का बेहतरीन दोस्त है उसने सिर्फ सौ मिलियन सिर्फ सौ मिलियन ठीक है अच्छा बाकी जो है फ्रांस यूरोपियन यूनियन इन्होंने बड़ी तादाद में रकम दी है आप क्या समझते हैं ये रकम उन्होंने अपनी खुशी में दी है नहीं ये अमरीकी हुकूमत के इशारों के बगैर किसी ने कमिट किया ही नहीं है ये मैं आपको साफ बता रहा हूं अगर आप समझते हैं कि सऊदी अरब अपनी मर्जी से इमदाद देता है तो मैंने यकीन करता ठीक है सऊदी अरब में जो आजकल चल रहा है वो अमरीकी इशारों पे चल रहा है ठीक है हिजाब कताब मुल्ला अंदर कॉन्सर्ट चल है? रहे हैं ठीक है आइए तो ये जो इमदाद है ये गारंटी है बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की शबाज शरीफ हुकूमत को या पीपल्स पार्टी नून लीग हुकूमत को चूंकि इमरान खान को धक्का दिया गया खड्डे लाइन लगाया गया ठीक है रशिया ने एक फूटी कौड़ी नहीं दी है समझ जाए बात आप ठीक है अच्छा बात यह है कि यह कर्जे जो आठ बिलियन से दस बिलियन डॉलर के जो कर्जे लिए हैं यह कब चुकाए जाएंगे कैसे चुकाए जाएंगे इसका कोई किसी को अंदाजा है नहीं है किसी को क्योंकि जब ये कर्जे आएंगे तो बड़ी तादाद में जरदारी की जेब में जाएंगे नवाज शरीफ की जेब में जाएंगे किसी जतोई की जेब में जाएंगे आ रही बात समझ में किसी ना किसी की जेब में जाएंगे ये इसको रोकने वाला कौन है इसको रोकने वाला कौन है इसके रोकने का एक ही तरीका है कि तारकिन पाकिस्तान जिन्होंने पाकिस्तान से नकल मकानी की है जिसमें एक बड़ी तादाद मुहाजिरों की है मुहाजिर कौम के काबिल तरीन अफराद की है अगर वो अमरीका यूरोप और इधर उधर इन्वॉल्व हो जाए सिस्टम के अंदर जो एक तादाद मौजूद है तो वो इस फंड्स में करप्शन को भी रोकने के काबिल हो सकते हैं आएगा तो यह हुकूमतों के तहत आना इसे जरदारी बिलावल शहबाज शरीफ के ही थ्रू है इमरान खान के थ्रू नहीं आएगा अल्ताफ के थ्रू नहीं आएगा एम के पाकिस्तान के थ्रू नहीं आएगा ये आना हुकूमतों के थ्रू है ठीक है उनके कलॉबरेशन से आना है अगर हमारे लायक काबिल अजीम महाजिर जो बड़े बड़े बैंकों में बड़े बड़े इदारों में इन हुकूमतों से ताल्लुक रखते हैं अगर उनकी महाजर कौम इज्जत करना शुरू कर दे तो वो कुछ कर सकते हैं कि ये फंड का जो जो गंगा भैरी है इसमें से कुछ नहर एक आध निकल कर कराची हैदराबाद चक्कर मीरपुर खास तक पहुंच जाए बड़े सीधी सीधी बात में कर रहा हूं आपसे ठीक है पाकिस्तान की जो सियासत है वो उसका जो पेवेट होता है ना मतलब जैसे जो किला जो होता है जिसको कहते हैं ना जिसपे गिर चक्कर घूमता है वो ये बैरूनी इमदाद है और यही डिक्टेट करते हैं कि हुकूमतें कैसे चलेंगी कौन मेयर बनेगा कौन गवर्नर बनेगा कौन वजीर आजम बनेगा कौन जर्नल बनेगा सौ नहीं लेकिन इनकी मंशा जरूर शामिल होती है अब बात यह है कि इमरान खान को पॉपुलर सपोर्ट है इसमें कोई शक नहीं है ठीक है लेकिन वो भी फौज ही के मेरूनी मिन्नत है उसके बगैर तो वो पिछले इलेक्शन नहीं जीतते अब वो कन्फ्रंटेशन लाइन पर है ठीक है अब फौज के अंदर एक तबका उनकी हिमायत करता है दूसरा उनकी मुखालफत करता है हमें नहीं मालूम ये ऊंट किस करवट बैठेगा मगर महाजर कौम का मसला यह है कि महाजर कौम की एक बड़ी तादाद ठीक है या तो वो अल्ताफ की दीवानी है जो बिल्कुल जाहिल है मतलब वो दे हैव नो आइडिया अबाउट द सिचुएशन एक खुश हो रही है कि ये जो मिल रहे हैं ये जो मसनू एम क्यूम बन रही है अब तो लग भी नहीं लगे बन रही है लेकिन बनने की थोड़ी बहुत उम्मीद है ठीक है इसलिए भी कुछ नहीं करना क्योंकि ये पिटे हुए मोहर है सिवाय इसमें मुस्तफा कमाल साहब जिसके जिनके अंदर सलाहियत है मैं दस दफा कह चुका हूं लेकिन इनके साथ मिलकर वो भी कचरा हो जाएंगे ये बड़ा सीधा सा पैगाम है तो नईमर रहमान साहब रहमान साहब को नजरियात का और हकायक का कोई अंदाजा नहीं है अच्छे आदमी है मेहनत कर रहे हैं इलेक्शन शायद जीत भी जाए लग यही रहा कि इलेक्शन जीत जाएंगे वो मगर उनकी उनकी कोई डायरेक्शन नहीं है ठीक है वो नमतुल्ला खान एडवोकेट को मिसाल बना के चल रहे हैं ये भूल गए कि नमतुल्ला खान एडवोकेट कामयाब इसलिए हुए थे कि मुशर्रफ ने उनको पैसा दिया था फेडरल गवर्नमेंट से अब रहमान साहब पैसा कहां से लाएंगे ठीक है अमरीका को गाली दे के लाएंगे तालिबान से दोस्ती करके लाएंगे या पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट के दांत तोड़ के निकाल लेंगे कि पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट चबाती रहेगी पैसे को जो आ रहा है बैरूनी शहबाज शरीफ मुझे नहीं मालूम ठीक है ना यह बता दूं कि हजब इख्तिलाफ में थे अब मेयर अब्दुल सत्तार अफगानी उन्होंने उनकी मेयरशिप बरतरफ कर दी थी गौसली शाह की हुकूमत ने अस्सी की दिहाई में चूंकि वह बेचारे कुछ नहीं कर पाए थे तो नईम रहमान साहब के लिए दुआएं खैर की जा सकती है मैं हमेशा से कह रहा था माजी में पीटीआई का अगर मेयर आएगा हालांकि नालायक तरीन लोग हैं अली जैदी और फिरदौर शमीम नकवी और इसमा, इमरान इस्माइल नालायक है इमरान खान बेवकूफ है जो इन गधों पर एतबार करता है गधे हैं ये तीनों ठीक है मगर भहर पीपल इमरान खान इस पर लायक करता है इमरान खान को नुकसान होगा इस पर बिल्कुल नुकसान होगा अहमक है वो कराची और महाजर की अहमियत नहीं समझ पाया वह एम क्यू एम समझता रहा एमक्यूएम खत्म हो गई है और इसका चैप्टर क्लोज महाजिर ही इंशाला करेगा मगर महाजिर क्या करे ये है सवाल ये है सवाल तो पैसे कहां से आ रहे हैं बैरूनी इमदाद से आ रहे हैं बैरूनी इमदाद क्या है कर्जे हैं और साथ साथ तारकिन वतन जो डायस्पोरा पाकिस्तान की उसकी इन्वेस्टमेंट है अब अगर महाजिर अपने इन बैरूनी ममालिक महाजिर की अहमियत समझ जाएगा तो शायद कामयाब हो जाए यकी फिर भी नहीं है यकीन फिर भी नहीं है मगर अगर गाली ने ठरा तुम ग्राउंड पर आओ तुम ग्राउंड पर आओ तुम ग्राउंड पर आओ तुम क्या कर रहे हो ठंडी हवा में बैठे हो अबे बदबखतो तुमने उस बाप को ठंडी हवा में बैठकर पैंतीस साल जाया कर दिए, उसने तुम्हारी अट्ठारहवीं तरमीम से गर्दन जो है जख्मी कर दी है मगर तुम्हें उसका इंतजार है जिसने कभी नहीं आना उसके लिए झूठ बोलते रहते हो पैंतीस साल से वो आ रहा है आ रहा है आ रहा है आ रहा है उसने कभी नहीं आना और जो कुछ कोशिश करना चाहते हैं उनसे कहते हो तुम ग्राउंड पर आओ कराची में वरना हमसे बात मत करो तो महाजर कौम में जाहिलों का अहमकों का एक बहुत बड़ा जमे गफीर है ठीक है हर आदमी जो है अफलातून बुकरात सुकरात है तो ये कौम जो है इसके हालात के तब्दीली के आसार बहुत कम हैं मगर अगर कोई आसार है तो बैरून मुल्क जो अजीम महाजिर है रईस महाजरे, है महाजरे, महाजर हैं बाशूर महाजर कनेक्टेड महाजरे, वो ही कोई तब्दीली ला सकते हैं उनके लिए बैरूनी हुकूमतों खास खासतौर पर अमेरिका के अंदर जो हुकूमत है स्टेट डिपार्टमेंट है उन पर इंफ्लुएंस डालकर उनकी गुलामी करके नहीं उनकी गुलामी करके नहीं उनकी तनख्वाह पे पल कर नहीं बल्कि उनसे मामलात करके उनसे अपनी कौम के मसाइल की आगही पहुंचाकर उनको उनके जरिए जो है कराची को डेवलप करने की कोशिश करें तो तब तो मामला हल होगा लेकिन जो अल्ताफ की रविश रही है और जो दीगर उसके जो ए, लोग रहे उनकी रविश रही है तो महाजिर को नहीं मिलेगा तो मेरी बात तकरीबन मुकम्मल हुई मेयरशिप के और ये बल्दिया के इलेक्शन की कहानी की कोई अहमियत तो नहीं है आप जीत जाए नहीं जीते कोई फकर्री पड़ने वाला चूंकि गंगा जो है वो सूखी हुई अभी इसमें जो है एड आनी बाकी है जब एड आएगी तो जैसे मैंने कहा पीपल्स पार्टी और नून लीग के थ्रू आएगी अगर पीटीआई आए ने कोई चमत्कार कर दिया कोई मैजिक कर दिया कोई जादू कर दिया और हुकूमत में आ गई फिर उसके बाद अख्तियार होगा मुझे नहीं मालूम क्योंकि फौज में दो तबके हैं एक तबका जो इमरान खान को सपोर्ट करता है दूसरा उसका मुखालिफ है तो अल्लाह बेहतर जानता है जर्नैलों का कि वो क्या फैसला करते हैं मगर फिलहाल ये लग रहा है कि शहबाज शरीफ जो है वो फंड्स लेकर आ रहा है जब फंड्स लेकर आएगा तो कर्जों पे ये भूखी अवाम फिर पलना शुरू हो जाएगी इसको पांच दस फीसद मिल जाएगा और नब्बे पचानवे फीसद जो है शरीफों और जरदारियों की जेब में चला जाएगा तो अगर जैसे मैंने कहा अगर आप कराची की तरक्की चाहते हैं महाजरों की बका चाहते हैं तो जो महाजिर डाइस्पोरा है जो बैन बैनी तौर पर पाकिस्तान से बाहर जो महाजिर आपसे हमदर्दी रखते हैं उनकी बातों को समझने की कोशिश कीजिए बस बात खत्म हुई खुदाफ